पेन आता है ना, यहाँ भी पेन आता है। एसिडिटी होता है आपको? कभी कभार होता है सर। यहाँ भी पेन है। यहाँ से पेन आ रहा है। कमर बहुत अकड़ जाता है ना, स्टिफ हो जाता है। बहुत। यहाँ पेन ज्यादा लग रहा है। ठीक है, ठीक। एक पैर में भी दर्द आता है इधर वाले? ठीक है। बॉडी को लूज रखेंगे, थोड़ा सा सर नीचे, बस लूज रखेंगे, रिलैक्स, लूज छोड़ देंगे बॉडी को। एक बड़ी सांस लेंगे, छोड़ देंगे, थोड़ा सा नीचे करेंगे, बस लूज छोड़ देंगे, लूज छोड़ देंगे। एक बड़ा सांस लेंगे, छोड़ देंगे, एक बड़ा सांस लेंगे, छोड़ देंगे, सांस लेंगे, छोड़ देंगे, फिर से सांस लेंगे, छोड़ देंगे, सांस, एक इसको यहाँ पकड़ लेंगे, इसको यहाँ पकड़ लेंगे, एक बड़ी सांस लेंगे, छोड़ देंगे, इसको छोड़ दो, ये हाथ मुझे दो, दोनों हाथ यहाँ रखो, फिर करूँगा इसको मेरी तरफ छोड़ दो। बस बस हो गया। सीधा साइड बदलना है आपको, इसको यहाँ पकड़ो, इसको नीचे, एक बड़ी सांस लो, छोड़ दो, लेकिन शॉर्ट है, छोटा है, इसको लूज छोड़ेंगे, फिर से लूज छोड़ेंगे, ढीला छोड़ देंगे। अभी देखिए एक बार है, सही आया ना, इसको भी ढीला छोड़ दें एक बार, फिर से ढीला, ऊपर से रख लो, इसको ढीला छोड़ो, दूर रखना है। एक बड़ी सांस लेंगे, छोड़ देंगे, फिर से छोड़ देंगे, सारे खुल गया है, बस ऐसे ही रखो, लूज रखो, एक बिजली चमकी थी, पूरा नीचे तक गया है, ठीक है, जस्ट लूज, फिर से एक बार लूज रखेंगे, लूज छोड़ देंगे,
थोड़ा इधर मेरी तरफ से बैठ जाएगा, ऐसे लेटो, बस मेरी तरफ से बैठ जाओ। इसको नीचे, नेक सीधा करो, गर्दन, और थोड़ा, एक सांस लो, उधर सकते हो, पॉज कर लो, इसको भी पकड़ लो, इसको नीचे, हाथ ऐसे होता है, ठीक है ना? उधर रखो, गर्दन सीधा करो, गर्दन और सीधा करो, एक सांस लो, छोड़ दो, उठ जाओ, मुझे देंगे, जस्ट लूज एंड रिलैक्स। बहुत अच्छा दिख रहा है। लूज, डर आया, ज्यादा है थोड़ा है, नहीं छोड़ेंगे, इसको उठिए, छोड़ दीजिए, बेल होता है ना, बर्दाश्त होता है, ठीक है, लूज छोड़ेंगे, फिर से फिर चलेगा, इसको भी ऐसे ही ढीला छोड़ेंगे, बस लूज, ढीला, लूज, फिर से ढीला छोड़ेंगे, लूज रखेंगे, इसको एक बार ढीला छोड़ेंगे, मेरे हाथों पे हाथ रखेंगे, सर उठाइए, फिंगर लॉक करो अच्छे से, सर उठाओ, नीचे पैर एक दूसरे पे लगा लो, सीधा करना है। सर उठाओ, सामने देखो, बॉडी में ऊपर छोड़ दो, छोड़ो, छोड़ो, बस। हेलो, हाँ, क्या नाम है आपका? प्रेम विश्वकर्मा, आप कहाँ से हो? नेपाल से। ओके, हमारा यहाँ का एड्रेस आपको कहाँ से पता हुआ? मैं यूट्यूब से देखी है। यूट्यूब से देखे। और ये जो आपको तकलीफ था, जैसे नेक में पेन था, लोअर बैक में था, तो वो तकलीफ आपको कितने टाइम से था? वो 2 साल का। 2 साल से। और तकलीफ शुरू होने का रीज़न क्या था, कारण? तो कुछ जिम में वेट उठाने से गलत तरीके से किया, हाँ। इंजुरी हुआ था। हाँ, और ये जो तकलीफ हुआ था, इसके बाद आपने ट्रीटमेंट भी लिया होगा कुछ? हाँ, लिया था मेडिसिन वगैरह? कुछ, उससे कुछ प्रॉब्लम नहीं गया। ओके, अब हमारे यहाँ आप आए, कितना टाइम है आपका आज का? फर्स्ट टाइम। फर्स्ट टाइम है। एक सेशन करने के बाद, आज हमने एक ही सेशन किया, एक सेशन करने के बाद आपको पहले और आपकी तकलीफ में क्या चेंज फील हो रहा होगा? बहुत फील हो रहा है, चेंज हो रहा है। चेंज हुआ है, मतलब हाउ मेनी परसेंट, क्या कितना परसेंट बोल सकते हैं? उसमें 60%। 60%। सेटिस्फाइड है आप इस ट्रीटमेंट से? हाँ, खुशी लग रही है? एकदम। ठीक है, थैंक यू।